दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल देव टेक गुरु में। दोस्तों, हमारे पास एक हायर की ये टॉप लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, और आज हम आप लोगों को वॉशिंग मशीन की सर्विसिंग की कुछ टिप्स भी देंगे दोस्तों, जिसको आप फॉलो करके आप अपने मशीन को खुद से ही सही कर सकते हो, अच्छे तरीके से कपड़े धुलवा सकते हो मशीन से। ठीक है दोस्तों, तो कभी कभी जैसे आप कपड़ा डालते हैं मशीन में, डार्क कपड़ा होता है, मशीन जब धुल के कपड़ा फाइनल कर देती है तो आप देखेंगे दोस्तों, तो कपड़े के ऊपर जो है व्हाइट व्हाइट सा जो है कुछ तो डर टाइप का दिखेगा आपको। तो वो सब चीजें नहीं होंगी आपके कपड़ों के साथ। ठीक है दोस्तों, तो अगर जो चीज मैं बता रहा हूँ आप उसको फॉलो कर लेंगे तो ठीक है दोस्तों। तो आइए चलते हैं, क्या क्या वो टिप्स है आपको भी दिखाते हैं। वीडियो में आप बने रहिए, अच्छे से देखिए। ठीक है दोस्तों, आपको भी समझ में आ जाएगा, आप भी अपनी मशीन घर पे ही सही कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने इसमें पानी का पाइप लगा दिया है, पानी चालू भी कर दिया है, मशीन भी ऑन कर दिया है। ठीक है दोस्तों, इसमें पानी भी आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका वाटर इनलेट वाल्व भी सही है, इसका स्पिन भी सही चल रहा है दोस्तों। अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अब हम आपको अब इसके सर्विसिंग के टिप्स के बारे में बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, वो 4 टिप्स मेन है दोस्तों, अगर वो 4 टिप्स आप पूरा कर लेते हो इसके सर्विसिंग का, तो आपकी मशीन जो है बढ़िया से कपड़ा धुलेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगा, कभी कोई दाग वाग नहीं आएगा कपड़े पे। तो वो 4 प्रोसेस करना जरूरी भी है दोस्तों। आइए चलते हैं, इसके प्रोसेस के बारे में ही बताते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, पहला प्रोसेस है इसका, प्रोसेस नंबर 1 सर्विसिंग का, टिप्स नंबर 1। ये देखिए दोस्तों, इसमें जाली नहीं लगी है। ठीक है दोस्तों, इसमें जाली नहीं लगी हुई है, तो इसमें हम सबसे पहले जाली लगाएंगे। अगर जाली नहीं लगाएंगे दोस्तों, तो ये वाटर इनलेट वाल्व भी अंदर से खराब हो जाएगा, इसमें डस्ट जाने की वजह से, कचरा जाने की वजह से दोस्तों, ये या तो डायरेक्ट हो जाएगा या तो इसमें से पानी ही नहीं आएगा। तो इसको पूरा खोल के साफ करना पड़ेगा, मशीन आपकी सही रहेगी, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर ये चल रहा है जब तक दोस्तों, इसमें जब तक करंट आ रहा है, लाइट आ रही है, ये वाइब्रेट कर रहा है, इसको हम सही कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये क्लीन है बिल्कुल, इसमें कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। ये देखिए, अब हम इसको लगा देंगे। इसमें इसमें लगी नहीं थी, तो इसमें जाली लगी रहती है दोस्तों। अगर आपके मशीन में भी जाली लगी है तो आप इसको जो है, अगर कंटिन्यू आप अपनी मशीन चलाते हैं, जैसे एक दिन 2 दिन बाद, तो आप इसको जो है 15 से 20 दिन में एक बार ऐसे निकाल के इसको जो है आराम से, इसको पानी से ब्रश से लगा के, इसको ब्रश से रगड़ के इसको साफ कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आप अगर इसको साफ कर लेंगे तो पानी का प्रेशर कम नहीं होगा और ये कभी जाम नहीं होगा जल्दी, वाटर इनलेट वाल्व। ठीक है दोस्तों, ये रहा इसका पहला प्रोसेस। अब ये देखिए दोस्तों, इसका दूसरा प्रोसेस है, प्रोसेस नंबर 2। इसका ये फिल्टर होता है, लिंट फिल्टर। इसको हम इधर साइड में लगा रहता है वॉशिंग मशीन में, इसको मशीन से निकालेंगे और इसको हम इस तरीके से पकड़ के खोलेंगे और इसको उल्टा करके दोस्तों, इसमें से जितना भी लिंट होगा उसको हम बाहर निकाल देंगे। ये मेरा फिल्टर, इसमें लिंट नहीं है दोस्तों, ये मेरा फिल्टर बिल्कुल नया है, क्योंकि इसका पहले वाला फिल्टर एकदम लिंट से पूरा लोड हो गया था, वो उसको खोलते समय वो टूट गया, तो उसको हमने फेंक दिया। मेरे पास नया पड़ा हुआ था, तो हम इसको नया वाला इसमें लगा दिए हैं। ठीक है दोस्तों, इसको आप भी ऐसे खोल के, इसको ऐसे उल्टा करके, इसमें से सारा कचरा आप निकाल के बाहर फेंक सकते हैं दोस्तों। फिर वापस से ऐसे उल्टा करके इसमें ऐसे लगा के फिर इसको इसकी जगह पे फिक्स कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये रहा प्रोसेस नंबर 2। अब प्रोसेस नंबर 3 है दोस्तों, इसका नीचे का ये प्लास्टर खोल के इसको साफ करने के लिए। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसके नीचे भी कपड़ा धुलते धुलते बहुत सारा जो है इसमें डर्ट जमा हो जाता है, तो उसको भी साफ करना जरूरी है, नहीं तो फिर बाद में वो भी डर्ट बाहर निकल के, कचरा बाहर निकल के आपके कपड़े में लगता है। तो इसको खोलने के लिए ये देखिए, इसके ऊपर एक कवर लगा हुआ है दोस्तों, इस कवर को हम टेस्टर की मदद से ऐसे ऊपर की तरफ खींचेंगे तो ये निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब ये निकल चुका है। अब स्क्रू ड्राइवर की मदद से, इसमें देखिए एक स्क्रू लगा हुआ है बड़ा से दोस्तों, उसको हम खोलेंगे। उसको खोलेंगे तो फिर प्लास्टर ऊपर की तरफ खींचेंगे तो प्लास्टर भी निकल जाएगा बाहर। ठीक है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये मेरे नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर से नहीं खुला, तो इसके लिए मैं कुछ दूसरा स्क्रू ड्राइवर लेके आया हूँ। इसको हम इस तरीके से खोलेंगे दोस्तों, ऐसे थोड़ा सा ये टाइट हो जाता है दोस्तों, जाम हो जाता है इसमें लगे लगे। ये देखिए दोस्तों, मेरा प्लास्टर का स्क्रू अब खुल चुका है, लेकिन इसको खोलने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ा दोस्तों।
ये आसानी से इतना जल्दी नहीं खुलता है, क्योंकि ये काफी दिनों से इसमें लगा हुआ था दोस्तों, इसलिए नहीं खुल रहा था। अगर आप इसको रेगुलर जो है 15 दिन 20 दिन 1 महीने में अगर आप इसको साफ करते रहेंगे दोस्तों, तो आपकी मशीन भी एकदम स्वच्छ रहेगी, और ये स्क्रू भी जब आप खोलना चाहेंगे आसानी से खुल जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये आपका तीसरा प्रोसेस है। देखिए दोस्तों, अभी प्लास्टर बाहर जब आएगा तब देखना आप इसके नीचे। ये प्लास्टर देखिए एकदम क्लीन है। प्लास्टर इसलिए क्लीन है दोस्तों क्योंकि ये मशीन अभी नई है, ये ज्यादा यूज नहीं हुई है मशीन, इसको यूज नहीं किया गया है, इसलिए इसमें गंदगी थोड़ा कम है। इसके नीचे जो ड्रम है ये भी पूरा क्लीन है, इसमें भी कोई गंदगी नहीं है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो हम इसको फिर से वापस से ऐसे ही लगा देंगे जैसे निकाले थे। ये देखिए, इसको वापस शीशे में लगा के इसको पैक कर देंगे। लेकिन आप लोग दोस्तों अपने मशीन का खोलेंगे तो उसमें गंदगी रहेगा, पक्का रहेगा दोस्तों। क्यों, अगर आप साफ नहीं करते हो तो, अगर साफ करते हो तो ठीक है दोस्तों, कोई गंदगी नहीं रहेगा। तो आइए इसमें अब इसका स्क्रू लगा देते हैं। ये रहा इसका तीसरा स्टेप कंप्लीट हो गया दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और इसका चौथा स्टेप है दोस्तों, एक और है, मैं आपको दिखा देता हूँ उसको भी। पहले इसको टाइट कर लो। ठीक दोस्तों, ये मेरा प्लास्टर टाइट हो चुका है। अब इसका कवर हम इस पे लगा देंगे, ये वाला कवर। ये देखिए दोस्तों, इसका कवर भी लग चुका है। अब आइए आपको चौथे स्टेप के बारे में बताता हूँ दोस्तों। तो इसका चौथा स्टेप इसके पीछे है दोस्तों, इसके पीछे है, इसलिए इसका ये पीछे वाला पैनल खोलना पड़ेगा हमको। ये पैनल खोलेंगे तो इसका जो ड्रेन होज है दोस्तों, उसको क्लीन करना है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको उसको भी क्लीन करके दिखा देता हूँ। कभी कभी उधर कचरा जमा हो जाता है, तो भी जो है मशीन ऑटोमेटिक ड्रेन करती रहती है, या तो ड्रेन करती रहेगी या तो पानी ही नहीं निकलेगा, ड्रेन ही नहीं करेगा। ठीक है दोस्तों, तो इसको भी साफ करना जरूरी है, और यही मेरा चौथा और लास्ट स्टेप है। अगर आप इतना अपने मशीन का रख रखाव कर लेते हैं दोस्तों, तो आपकी मशीन जल्दी खराब भी नहीं होगी, और आपको कभी किसी टेक्नीशियन की जरूरत नहीं पड़ेगी जल्दी, जब तक इसके पीसीबी उसीबी में कोई फॉल्ट नहीं आएगा, पीसीबी में, गियर बॉक्स में, ड्रम में। ठीक है दोस्तों, ये देखिए इसका पैनल अब खुल चुका है, और ये रहा इसका ड्रेन होज। ये चूड़ी की तरह है दोस्तों, इसको ऐसे हम घुमाएंगे, आपको भी दिखाते हैं। ये देखिए, ये दिख रहा है। ठीक है दोस्तों, ये चूड़ी पे होता है, ये भी क्लीन ही होगा, लेकिन फिर भी हम आपको दिखा देते हैं। इसको ऐसे हम घुमाएंगे, ये चूड़ी पे होता है दोस्तों, अभी खुल जाएगा, दिखाते हैं खोल के आपको। थोड़ा से कंजेस्टेड जगह में है, इसलिए हाथ बैठ नहीं रहा है दोस्तों, लेकिन ये फिर भी खुल जाएगा, थोड़ा सा मेहनत करेंगे, धीरे धीरे खुल रहा है। ये देखिए दोस्तों, इस मशीन में एक प्रॉब्लम निकल के आ गया। ये पाइप देखिए चूहा काटा हुआ है, तो इधर से जब भी मशीन में पानी भरेंगे तो इसमें से पानी लीक करेगा। ठीक है दोस्तों, मैंने बोला था ना आपसे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है इस मशीन में, तो इसमें ये प्रॉब्लम है लीकेज का। ये देखिए चूहा काटा हुआ है, आप भी देखिए दोस्तों। ये देखिए, इधर होल है, इधर होल है, तो इसको अभी हम चेंज कर देंगे दोस्तों। इसको भी चेंज करते वक्त आपको दिखाएंगे, उससे पहले पहले इसमें पानी है। ठीक है दोस्तों, इसका पानी हम ड्रेन कर देंगे, नहीं तो इधर सब पानी गीला गीला हो जाएगा नीचे फर्श पे। ये देखिए दोस्तों, इसमें ड्रेन करते टाइम एक चीज और निकल के आई। ये देखिए ये इसका ड्रेन पाइप भी चूहा काटा हुआ है, ये देखिए कई जगह से काटा हुआ है दोस्तों। तो ये पाइप भी हम चेंज कर देंगे अभी। ये वाली भी पाइप चेंज करेंगे, और ये वाली भी पाइप चेंज करेंगे दोस्तों। उससे पहले पहले हम बता रहे थे आपको इसका ड्रेन होज क्लीन करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो इसको आप जैसे ही चूड़ी से खोल के बाहर निकालेंगे, ये सारी मशीनों में ऐसे ही होता है दोस्तों, चाहे किसी भी कंपनी की मशीन हो आपकी,
इतना मेंटेनेंस आपको करना जरूरी होता है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, ये इसका ड्रेन वाल्व है। ठीक है दोस्तों, ये भी एकदम क्लीन है। इसमें भी कभी कभी ये देखिए बीच बीच में गैप है। अ, इसमें भी सब डस्ट जमा हो जाता है, कचरा जमा हो जाता है दोस्तों। तो ये चौक हो जाता है, तो ये पानी को रोक नहीं पाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपकी मशीन डायरेक्ट ड्रेन करने लग जाती है, या तो पानी निकलता रहेगा या तो निकलेगा ही नहीं। ठीक है दोस्तों, तो इसका ये आपका चौथा प्रोसेस है, इसको भी क्लीन करना बहुत जरूरी है। तो इसको ऐसे खोल के क्लीन करके वापस से इसको ऐसे ही लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, ये जैसे था, ये देखिए इसको लगाने के लिए मैंने, देखिए दोस्तों, अब ये लग चुका है। अब हम इसकी चूड़ी जैसे खोले थे वैसे ही वापस टाइट कर देंगे क्लीन करके। ठीक है दोस्तों, ये देखिए अब ये क्लीन हो चुका है। क्लीन हो चुका है क्या, क्लीन था ही दोस्तों। इसको ऐसे क्लीन करके ऐसे वापस लगा देना आपको। और ये देखिए अब इसका हम ड्रेन पाइप निकालेंगे। ड्रेन पाइप के साथ साथ इसका हम ये ड्रेन होज पाइप भी लगाएंगे। ये देखिए इसका पाइप निकल चुका है। ये देखिए दोस्तों, इसका पाइप अब निकल चुका है। ये रहा इसके पाइप का क्लिप। इसको हम इधर रख देते हैं, पाइप लेके आते हैं दोस्तों, फिर हम इसमें लगाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये ये देखिए दोस्तों, मेरे पास ये ड्रेन पाइप बिल्कुल नई है पड़ी हुई, और ये भी पाइप नई ही है, जो ये ड्रेन होज की पाइप है। ठीक है दोस्तों, इसको भी हम लगाएंगे फ्लेक्सिबल पाइप, और ये ड्रेन पाइप है। दोनों को अब हम लगाएंगे और आपको भी दिखाएंगे दोस्तों इसको कैसे लगाना सही रहेगा। अगर आपकी पाइप भी चूहा काट दिया या फट गई है दोस्तों, तो आप भी जो है उसको घर पे ही बदल सकते हो, पाइप मार्केट से ले आकर के। ठीक है दोस्तों, तो आइए दिखाते हैं आपको। इस पाइप को निकालने के लिए दोस्तों दो तरीके से निकाल सकते हैं हम इसको, या तो हीट करके निकाल लेंगे हम हल्का से दोनों तरफ से, इसकी मदद से भी पाइप निकाल सकते हैं, स्क्रू ड्राइवर की मदद से भी। ठीक है दोस्तों, ये देखिए इसमें सुलेशन लगाया जाता है। इसको थोड़ा थोड़ा हम जो है काट करके इसको हम आसानी से निकाल लेंगे पेचकस की मदद से, या इसको हीट करके किसी भी तरीके से आप इसको निकाल लेना है दोस्तों। निकालने के बाद फिर इसमें लगाते समय सुलेशन जरूर लगाना है। ठीक है दोस्तों, नहीं तो ये पाइप वापस फेंक देगी। ये देखिए दोस्तों, हमारे पास हीट गन है। पेचकस की मदद से खोलने में बहुत दिक्कत होती है दोस्तों, लेकिन अगर आपके पास हीट गन नहीं है तो पेचकस की मदद से आप आराम से खोल सकते हैं। थोड़ा सा मेहनत तो लगेगी लेकिन खुल जाएगा। तो हमारे पास हीट गन है तो हम हीट गन की मदद से खोलेंगे इसको, पाइप को हीट करके। ठीक है दोस्तों, आपको भी दिखाते हैं इसको कैसे हीट करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसको पे इसकी मदद से हम हीट करेंगे। इसकी मदद से हीट करने के बाद दोस्तों ये आराम से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी इसको निकलने में। ये देखिए दोस्तों, ऐसे इसको हिलाते रहना दोस्तों, एक जगह पे रखना नहीं है, नहीं तो ये गला देगा। ये देखिए दोस्तों, ये निकल चुका है अब एक तरफ से। अब दूसरी तरफ से ये ऐसे निकाल लेंगे हम इसको हीट करके। ये देखिए दोस्तों, ये दूसरी तरफ से भी निकल चुका है। अब हम इसको इसी तरीके से वापस लगा देंगे इसको, इस वाली पाइप को। ठीक है दोस्तों, ये नई वाली पाइप है। इसमें लगाने से पहले पहले हम इसमें सुलेशन लगाएंगे, फिर इसको हम वापस लगाएंगे उसमें। ठीक है दोस्तों, ये दोस्तों ये मेरे पास सुलेशन की डिब्बी पड़ी है, इसको हम इसमें लगाएंगे। इसको लगा के, इसको लगाने के बाद भी थोड़ा सा हीट दे देंगे दोस्तों, ये जल्दी चिपक जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये सुलेशन है।
इसको हमने ऐसे लगा दिया इसमें, और थोड़ा सा इधर भी लगा देंगे दोस्तों। और इसको हम ऐसे इसमें घुसा देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये इसमें घुस चुका है। अब इसको हम इसमें लगाएंगे, इधर वाला हिस्सा। इसमें भी लगाने से पहले पहले हम इसमें सुलेशन लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, दोनों तरफ सुलेशन लगा देंगे, तो ये पकड़ लेगा, जल्दी निकलेगा नहीं। नहीं तो ऐसे क्या है दोस्तों, बाद में प्रेशर पड़ने में निकलने का इसमें डर रहता है।